क्या आप भी जलनति करना चाहते हैं लेकिन करने से डरते हैं? हेलो एवरीवन, दिस इज योग साधिका हिमानी। वेलकम टू डे 8 ऑफ 30 डेज 30 डेज। आज हम सीखेंगे जलनति करना। कुछ इस तरीके के पोट में नमक वाला गुनगुना पानी डालकर अपनी एक नोस्ट्रिल पर लगाएंगे। गर्दन टेढ़ी करके दूसरी नोस्ट्रिल से पानी को बाहर आने देंगे। ध्यान रहे कि मुंह खुला रहे, जिससे सांस आती जाती रहे। जलनेती करने से साइनस, माइग्रेन और सर्दी में होने वाला जुकाम बिल्कुल ठीक हो जाता है।